ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਕਲਕੱਤਾ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਡਾਕਟਰ ਮੋਮਿਤਾ ਦੇਵਨਾਥ ਦੇ ਬਲਾਤਕਾਰ ਤੇ ਹਤਿਆਕਤ ਨੂੰ ਚਲਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਜਿੱਥੇ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਸ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਤੇ ਦੇਸ਼ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਮੋਮਿਤਾ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਉੱਥੇ ਹੀ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਮਾਜਿਕ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਰੋਸ਼ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਮੋਮਿਤਾ ਦੇ ਰੇਪ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਸੇ ਹਤਿਆ ਕਰਮ ਵਾਲੇ આરોપીਆਂ ਨੂੰ ਜਲਦ ਜਲਦ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੜੀ ਤੋਂ ਕੜੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਦੀ ਮੰਗ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਅੰਜਲੀ ਅਰੋੜਾ ਸਰੂਪ ਸ਼ਰਮਾ ਤੇ ਰੰਜਨਾ ਮਹਾਜਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਾਪੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਸੰਸਕਾਰ ਤੇ ਉੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿ ਤਾਂਕਿ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਰੌਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕੇ ਗਲਤ ਲੋਕਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਹੀ ਆਦਮਜ਼ਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਔਰਤ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨ ਦੇ ਸਕਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਔਰਤ ਦੇ ਸਨਮਾਨ ਨੂੰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਦੂਸਰਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਹੀ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਕਹਿਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਸ ਸੋਚ ਦੇ ਵਤੀਰੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਵੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਬੇਇੱਜ਼ਤ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਨਸਾਫ ਵਾਸਤੇ ਰੌਲਾ ਪਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਲਕੱਤੇ ਵਿੱਚ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਜੋ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਦੱਸਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੇ ਉਹ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਐਸਾ ਜਗਨ ਨੇ ਪਿਆਸ ਨੂੰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਸੋਚਦੇ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਐਨਜੀਓਜ਼ ਹੈ जागरूकता और कलकत्ता में जो ये कार्ड हुआ है ये सिर्फ कलकत्ता में ना होकर पूरे भारत वर्ष के लिए बहुत ही शर्मनाक बात है हमारे लिए भी बहुत ही शरनाक बात है और हमें इसके लिए हमेशा हर वक्त तैयार रहना चाहिए और हम लोग अपनी सरकार से ये अपील करते हैं कि जो भी इसमें दोषी पाए जाते हैं वो तो दोषी एक नहीं है बहुत सारा बहुत सारी जो मैनेजमेंट है बहुत तो दो सारे लोग है उन्होंने कि दोषी पर फांसी की सजा दी जाएगी की सजा तो बहुत होती है फांसी की सजा तो एक छोटी सी सजा होती है जिसमें की उसको कोई दर्द नहीं होता उस बच्ची ने पूरे चालीस मिनट का दर्द और बहुत सारी यात्राएं सही है जो कि हम लोग बयान नहीं कर सकते इसलिए हम लोग गवर्नमेंट से अपील करते हैं अपनी सरकार से अपील करते हैं कि सख्त से सख्त कदम उठाए कि हमारे आने वाले जो बच्चे हैं उनको ये जो फेस ना करना पड़े और हमें मैं अपने हमारे जो माता पिता है जो पेरेंट्स हैं उनसे भी ये अपील करती हूँ कि अपने बच्चों को निडर और सेल्फ डिफेंस सिखाए कि अगर कल को उन पर दिख पाए तो कभी भी वो डरे ना क्योंकि जो हमारी आज की नारी है शक्ति है वो अबला नहीं सबला है हमें सबला बनना है और आज हमारे बीच में पठानकोट की सारी एन चाहे वो हंसनी एनजीओ है वुमेन वेलफेयर है कॉन्फ्रेंस है में से कुसुम खजूरिया जी है आशा भगत जी हैं कामरे गौशाला से हमारे साथ कांग्रेस की अध्यक्ष रही है जो रा, मिसिज राज जोगरा जी हैं वो हमारे बीच में इसके अलावा भी सबका नाम लेना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है बहुत सारी नारी शक्ति पठानकोट की यहाँ एकत्रित हुई है और हम पूर्व सभी में एक रोष है कि ये जो कांड हुआ है जिसका मतलब दोषियों को पकड़ा जाए और सख्त से सख्त कार्यवाही उनके ऊपर की जाए आज हम सारी संस्थाएं जो है हमारी जितने भी कैसे जाते हैं पर इकट्ठे हुए हैं क्योंकि तो जो कलकत्ता में डॉक्टर लड़के के साथ रेप हुआ है ये बहुत ही शर्मनाक बात है क्योंकि तो लड़कियां माँ बाप घर से बेचते हैं उनको पढ़ाते हैं लिखाते हैं ताकि वो पढ़ लिख कर कुछ बने और अपने पैरों पर खड़ी हो सके कितने पैसे लाखों के हिसाब से वो पैसे अपनी लड़कियों पे लगाते हैं पर क्या फायदा हुआ लड़कियों को पढ़ा के लिखा के डॉक्टर भी बनाया उन्होंने तो वो बच्ची बच्ची नहीं तो फायदा तो मा, क्या उनसे माता पिता पर क्या रही होगी अकेली बड़ी लड़की नहीं है हमारे पूरे भारत में ऐसी कई लड़कियां हैं जिनके साथ ऐसे रेप केस होते हैं और ये जो ये जो, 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 जो बात है बहुत शर्मनाक है हमारे जो राजनीतिक नेता है नेता हैं और हमारी जो सरकार है उनको चाहिए उनके लिए एक ऐसा कानून बनाया कि जो भी लड़का किसी लड़की से अध्यय करता है उसको उसी टाइम फांसी देनी चाहिए एक बार फांसी दी जाएगी तो बाकी जो सारे लड़के हैं वो को खुश होने का स्टेप उठाएंगे उनके द, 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 दिल में एक डर पैदा होगा कि हमें फांसी हो सकती है इसलिए मैं उन जो लड़की हमारी चली गई है उसके मैं भगवान से जो प्रार्थना करूंगी उनको अपनी शरण ले उसको उसकी आत्मा को शांति मिले और उसके पेरेंट्स को भी इस दुख को सहने की शांति मिले और हमें ये बहुत दुख हो रहा है कि हमारी जो देश की लड़कियां उनके साथ ऐसा हो रहा है इसी इसी डर से लोग अपनी लड़कियों को घर से बाहर नहीं जाने देते तो एक मैंने कल परसों भी सुना है कि एक बस में भी पंजाब की बस में भी एक लड़के के साथ हुआ है। तो लड़कियाँ कैसे बाहर जाएंगी हम वैसे तो कहते हैं लड़कियों को पढ़ाओ लिखाओ तो फिर फायदा क्या हमें पढ़ाने लिखाने का अगर हमारी लड़कियां ऐसे दरिंदों का शिकार बन जाए और मैं बस सरकार से नहीं कहना अपील करना चाहती हूँ की इनके लिए फांसी की सजा होनी चाहिए If you wish that your child learns today and leads tomorrow, bring them to A N M Gems Cambridge International School, Pathankot, affiliated to C B S C New Delhi. Little kids are soft at Such is our kindergarten section, with kids-friendly classrooms and strong ethics to inculcate good habits among our little champs. The future-ready school with shooting range, cricket academy, NCC naval unit, swimming classes, judo, taekwondo, karate, and skating classes. Training of vocal, classical, and western music dance classes for hip-hop, freestyle, jazz, locking-popping, chess, horse-riding, football, and so on. a and Cambridge International School opposite Canada Palace near A&M Institute's Jalandhar Dalhousie Bypass Road, Pathankul.